हेलो माय डियर स्टूडेंट्स। तो आज हम पढ़ने वाले हैं व्हाई डू वी स्नीज। सो लेट्स स्टार्ट। स्नीजिंग हमारी बॉडी का एक तरीका है जो कि हमारी नोज को साफ करता है। जब डस्ट, पेपर या फिर एनी जर्म्स हमारे नाक में इंटर करते हैं तो जो हमारी नाक होती है वो ब्रेन को मैसेज देती है, और जो ब्रेन होता है वो हमारे चेस्ट मसल्स जो होती है उसको मैसेज देता है, उससे कहता है कि हवा को जोर से बाहर निकालो, और इसी प्रोसेस को हम स्नीजिंग कहते हैं। और जब हम छींकते हैं तो हमारी आंखें बंद हो जाती है। क्या आपने सोचा कि ऐसा क्यों होता है? छींकते वक्त हमारी आंखें इसलिए बंद होती है ताकि जो जर्म्स हैं हमारी आंखों में ना चले जाएं।